आपको बनई देखी दहीबरा और आलुदम। तेबे आग दहीबरा मु आग ये नहीं गोटे कप बिरी आपको मु घंटे बतुरे रखी आपको भल भाव धोईकी मुझे रखीदे। एवं चलते आम आपको ग्राइंडिंग कर बैटर बनी जाइए मुझे ग्राइंडिंग कर रखी बैटर टी आप बेसी पानिया करेंगे यहीपरि करेंगे। एथिरे मु 4 टीस्पून सुजी नहीं देखु बैटर टी यापर आम लुण नहीं आउ थे बैटर टी को गोल ये मुझे स्वाद अनुसार लुण पकईदेली एवं गोलाई नेबी। तेलटे गरम हो गला बरा गुड़िक एमती गोल गोल कर छाणी नेबी। ये देखो बरा गुड़िक मुझे पकई देछि। हाँ मु काटी हो गला एवं आम आपको एमती टिश्यू पेपर काढ़ी ना मुझे छाणिकी टिश्यू पेपर रखी थी। तो ठंडा हो गोटे यहीपरि बोल गोटे पानी नहीं से मो बरा गुड़िया पकईदेवी सफ्ट हाँपाई कि देखो मुझे पानी पकईकी रखीदे भितर आम दही को बघारी नवा से तक यहाँ पानी रे थाऊ आम दही को बघारी नवा नहीं एथर आवश्यक अनुसार लुण पकईदबा। आपको गोले नेबी देखो मुझे 2 टीस्पून तेल नहीं किसी सोरिष देवी। देखो सोरिष मुझे ऐड कर देबे मुझे शुखिला लंका और भूसंग पत्र टिके फ्राए होगा। यहाँ तो हो जाए बघर को आम दही रे पकईदबा। ये देखु दही बघरा तो प्रस्तुत हो तो बरा गुड़िक मुझे पकईदेवी। जीरा और लंका को भाजिकी यार गुंड करके रखी थी आपको मैं आधार देदेवी ऐड करदेवी। देखो ये गोटे स्पून ही देदबा। जीरा और लंका को आधार गोले नहीं देखो गोलेला देखो यहाँ तो आधारे पड़गला तो या पर आपको 10 मिनिट एमती रखीदे टी बराटा दही रे सोक करने की। यहाँ तो 10 मिनिट रहीगला सोक कर तो ये आप प्रस्तुत होगला सुस्वादु दहीबरा। तेज दर्शक बंधु दहीबरा तो प्रस्तुत हो जाए। आम चलतु दहीबरा सहित आलुदम बनैबा। तो से आवश्यक उपकरण गुड़िक हूँ ये मु आलू नहीं 7टा आलू मीडियम साइज नहीं 1.5टा टमाटो नहीं छोट छोट 1.5टा टमाटो नहीं
दुईटा टमाटो नहीं गोटे मीडियम साइज रसुण और एति छोट खंडे अदा ये मु मीडियम साइज रो दुईटा पियाज नहीं किसी धनिया पत्र दुईटी कंचा लंका सोरिष तेल धनिया गुंड हलदी गरम मसला और लंका गुंड प्रेशर कुकर रे एबे हमें नहीं जावा तेल सोरिष तेल ए स्पून रे 6 स्पून तो तेजपत्र पकईदेली कटा भी रही पियाज कटाई रही कंचा लंका पकई टिके मो फ्राए करनेली चलते मैं अदा रसुण पेस्ट देदेवी ये मु 3 टीस्पून लंका गुंड नहीं कषि नवा यहपरी भाव मसला चलते कषि नवा हलदी गुंड एवं नहीं जावा गोटे स्पून धनिया गुंड गोटे स्पून और लुण स्वाद अनुसार चलतु ये आम किसी पानी देदेबा तलटा लगे चलते आम कटा भी रही टमाटो गुड़िक आड करदे टमाटो पकई किसी समय कषि नवा ये चलते आम काटी रखी आलू गुड़िक पकईदे ये मो आलू गुड़िक चोपा छड़ाई नहीं आप चाहिए चोपा लगे पारे बट चोपा छड़े देले टिके आलूदमटा बेसी भल लगे यहीपर किसी समय कषि नवा मसलार तेल छाड़ा पर्यंत मसला गुड़िक तो कषि हो सारा तो ये आम धनिया पत्र जो चॉप करके रखी थी आड करदेवी करके गोली नेबी एवं एबे मु किसी इतने पानी देदेवी ये देखो आम टमाटो को देगी आम ये हाई रे 2टा हुइसिल देदेले हो कहीं ऑलरेडी आलूटा ये कषि जाइए सो 2टी हुइसिल दरकार खोलिकी देखीदे देखो आलूदम तो आमर हो जाए आम आपको गोटे जगह देखो ये प्रस्तुत हो जाए दहीबरा और आलूदम एवं आम गोटे जगह को काढ़ी नहीं प्लेटिंग करदे देखु मो बरा गुड़िक ये काढ़ी दूसरी रखी पियाज को पकईदे किसी सेव धनिया पत्र दे सर्व करदे
तेबे आमर प्रस्तुत होगला यम्मी यम्मी दहीबरा आलुदम। तो घरे आपको निश्चिंत बनैकी आपन टेस्ट करते। आपन को जदि मो रेसिपीटी भल लगा तेबे मो चैनल को निश्चिंत सब्सक्राइब करंतु और पाखे थिबा बेल आइकन टू प्रेस करंतु।